वेलकम टू माय चैनल। जो भी लोग नए आए हैं मेरे चैनल पे वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि जो भी न्यू अपलोड्स हों तुरंत आपको उसकी नोटिफिकेशंस मिलें। आज मैं आपको एक बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस चाय बनाना बता रही हूँ जो कि स्पेशली सर्दियों के लिए बहुत ही ज़्यादा यू कैन से अच्छी लगती है बनाने में और बहुत ही डिलीशियस लगती है। आप ज़रूर उसे बनाइए, एक बार ट्राई करें। और वैसे तो आपने बहुत तरीके की चाय पी होंगी, ढाबे में भी, रेस्टोरेंट्स में भी और घर में भी आप बनाती ही हैं, बट ये थोड़ा डिफरेंट तरीका है जिसमें कलर भी है, फ्लेवर भी। और सर्दियों के लिए ये स्पेशली आपको बचा के रखेगी फ्लू से, कोल्ड से। और ये बहुत डिलीशियस लगती है। डेली वाली चाय ही है, इसमें कुछ अमेंडमेंट्स नहीं हैं इतने, बट थोड़े से अमेंडमेंट्स इसमें मैंने किए हैं जो कि इस चाय को बहुत ही अच्छा कलर भी देता है और बहुत डिलीशियस भी लगती है। ये अदरक की ही चाय हम बना रहे हैं लेकिन थोड़ा सा डिफरेंट वे में बना रहे हैं ताकि ये हेल्दी बने। कि पानी बॉईल होने लग गया अच्छे से, इसमें बॉइलिंग आ गया है। अब इस टाइम पे जब ये पूरी तरह से बॉईल करेगा तभी हम इसमें चीनी डालेंगे, उससे पहले चीनी नहीं डालेंगे। हम इसमें जितना भी टेबल स्पून अकॉर्डिंग टू वाटर है उतना हम डालेंगे इसमें, है। 3 टीस्पून छोटा वाला चम्मच डाला है चीनी का और इसे बॉईल होने देते हैं। आपने देखा होगा वाटर पहले क्लियर था। अभी मैं जो शुगर यूज़ करती हूँ, मैं नॉर्मल शुगर यूज़ नहीं करती हूँ पॉलिश्ड वाला, मैं खंडसरी शुगर जो ऑर्गेनिक होता है वो यूज़ करती हूँ। आप भी वही यूज़ करें बिकॉज़ उसमें केमिकल्स से वो प्रोसेसिंग नहीं होती। उसके 2 to 3 पिंच हल्दी डालेंगे। आपको थोड़ा अजीब लग रहा होगा कि हल्दी चाय में, लेकिन ये बहुत इफ़ेक्टिव है और इसमें बिल्कुल भी पता नहीं चलता। जो हल्दी है इसके 2 इफ़ेक्ट्स हैं। एक तो ये बहुत आपके लिए, आपको कोल्ड फ्लू से बचाएगी, एंटीबैक्टीरियल होती है। दूसरा, आपकी कलर जो चाय में आएगा वो बहुत ही अच्छा कलर आएगा चाय में। और इसमें 2 to 3 पिंच हम हल्दी डाल देते हैं। अब हमारे पास में अदरक है और 1 पिंच कार्डमम पाउडर है जो कि मैंने ग्राइंड कर लिया था अच्छे से। अदरक को और कार्डमम को दोनों को इसके अंदर डाल देते हैं। जो कार्डमम पाउडर है वो आपको बहुत कम डालना है बिकॉज़ ये अदरक की चाय है। सिर्फ थोड़ा सा बहुत अच्छा फ्लेवर इसमें देने के लिए हमने ये डाला है। तो हम इसमें चाय पत्ती डाल देते हैं। चाय पत्ती डाली तो एकदम से उसने अपना कलर छोड़ दिया। और अब एक टिप मैं आपको बताना चाहती हूँ, जब आपको किस पॉइंट पे आके आपको इसमें दूध डालना है। ये मिल्क जो है आप कब डालेंगे इसमें, मिल्क तब डालेंगे जब ये बिल्कुल साइड में पत्ती लग जाएगी पैन के, तभी आप इसमें दूध डालेंगे, उससे पहले दूध नहीं डालेंगे। बिकॉज़ जब अगर इसमें पत्ती ऊपर तक नहीं आई साइड में, जैसे मेरे पैन में लग रही है, अगर ऐसे नहीं लगी दैट मीन्स चाय अभी तैयार नहीं है मिल्क डालने के लिए, वो अच्छी फ्लेवर नहीं आएगा उसका। आप इसे मेक श्योर करें कि इस तरीके से बहुत अच्छे से, जितना आप इसे अच्छे से बॉईल करेंगे उतनी ज़्यादा टेस्टी चाय बनेगी। और हेल्दी भी है ये बिकॉज़ इसके अंदर हल्दी भी है कलर के लिए और आपके कोल्ड फ्लू से बचाने के लिए, और अदरक भी है इसके अंदर में फ्लेवर के लिए। कार्डमम है और अदरक भी फ्लेवर ही देता है। वो बॉइल्ड मिल्क होना चाहिए। ऐसा ही नॉर्मल फ्रिज से निकाल के या नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे मिल्क डालेंगे तो फ्लेवर चाय का अच्छा नहीं आएगा और देर में बनेगी। तो आप ट्राई करें कि वार्म मिल्क हो या बॉइल्ड मिल्क हो और हॉट मिल्क हो तभी आप चाय में। तो इसमें बहुत खुशबू एरोमा भी आ रहा है। अब हम इसमें वार्म मिल्क डालेंगे। देखिए इसका कलर कितना अच्छा आ रहा है। अभी हमें वेट करना है। अब इसे हाई हीट पे बॉईल करें और तो आपको मेक श्योर करना है कि ये अच्छे से बॉईल हो। जितना ये बॉईल होएगी उतना ही आपको अच्छा चाय का फ्लेवर आएगा। हमें जो बाहर की ढाबे की चाय होती है, रेस्टोरेंट्स की चाय तो मैं वो इतनी अच्छी होती नहीं है टू बी फ्रैंक। ढाबे की जो चाय होती है वो बहुत अच्छी होती है। वो किस लिए अच्छी होती है, बिकॉज़ वो लोग मिल्क साइड में बॉईल कर रहे होते हैं और जो डिकॉशन होता है वो साइड में ऑलरेडी बॉईल हो रहा होता है। तो इसीलिए जैसे ही वो कोई चाय पीने आता है तो वो तुरंत उसको मिक्स करके और चीनी ऊपर से डाल कर दे देते हैं, बट वो थोड़ा डेंजरस है कि चीनी वो ऊपर से डाल के दे देते हैं।
वो डिकॉशन अलग बनाते हैं, दूध अलग गर्म करते हैं, उनके पैन्स होते हैं और वो चीनी अलग से ऊपर से डालते हैं। पर हमने क्या किया है इसमें, इस चाय को थोड़ा हेल्दी और अच्छा घर के बनाने के लिए हमने इसमें चीनी का इफ़ेक्ट लो कर दिया है। इसलिए हमने इसमें 2 बहुत इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट्स हैं हमारी चाय में, जो कि हल्दी है और अदरक है और कार्डमम टेस्ट के लिए है। तो देखिए ये बिल्कुल पक चुकी है हमारी चाय और अब हम इसे कप में करके मैं आपको दिखाती हूँ कैसी लग रही है। तो देखिए ये मैंने चाय को कप में सर्व कर दिया और ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी लग रही है। इसका कलर भी बहुत अच्छा आ रहा है बिकॉज़ इसमें जो 2 पिंच मैंने हल्दी डाली थी उसकी वजह से बहुत ही ज़्यादा इसका कलर भी अच्छा है। वो बहुत हेल्दी भी है आपके लिए, जो आपको कोल्ड फ्लू से बचाएगी सर्दियों में। अदरक भी बहुत अच्छा है, कार्डमम का टेस्ट बहुत ही अच्छा है, तो आप ज़रूर इसे बनाइए। और ये बहुत हेल्दी भी है। इसमें हमने शुगर का लेवल को भी न्यूट्रलाइज़ किया है ताकि वो ज़्यादा बैड इफ़ेक्ट ना दे आपकी बॉडी। तो आप इसी तरीके से चाय बनाइए और हेल्दी रहिए। शुगर लेवल का जो कंटेंट है वो भी कम रहेगा, न्यूट्रलाइज रहेगा, आपकी बॉडी पे इफ़ेक्ट नहीं पड़ेगा और ये बहुत ही डिलीशियस भी लगेगी और दिखने में भी इसका कलर बहुत ही फैबुलस है। सो स्टे ट्यून्ड फॉर माय न्यू वीडियोस, टेक केयर, बाय बाय।